दोस्तों, अगर आपके भी घुटनों के अंदर बार बार दर्द होता रहता है, घुटनों से कट कट की आवाज आती रहती है और कोलेस्ट्रॉल की समस्या आपको ज्यादा सता रही है, शरीर में कैल्शियम की बहुत ज्यादा कमी हो गई है, हाथ पैरों में काफी ज्यादा दर्द होता है, जोड़ों का दर्द रहता है, तो आज हम आपको एक सिंपल सा फार्मूला बता रहे हैं। अगर आप 21 दिन तक इसका इस्तेमाल कर लें तो आपके घुटनों के कट कट की आवाज बिल्कुल खत्म हो जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना है, मार्केट में जाना है और मार्केट में जाकर आपको 100 ग्राम अश्वगंधा लेना है, 50 ग्राम आपको इसमें सुरंजन श्री लेना है, 25 ग्राम आपको सौंठ लेना है और 10 ग्राम आपको मेथी दाना लेना है। इन चारों चीजों को आप अच्छी प्रकार से पीस लीजिए और रोजाना आधा आधा चम्मच एक गिलास गुनगुने दूध के साथ या गुनगुने पानी के साथ लेना स्टार्ट करें। इससे आपके घुटनों के दर्द की समस्या पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं ये फार्मूला आपको घर पर मिल जाए तो पहले 100 लोगों को यह घर पर मिल जाएगा।